अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक-ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। कुछ नहीं व्लॉग्स नहीं बनाए, कुछ वजह थी तो मसरूफ़ियत भी थी। उसके साथ-साथ जो वाक़या पेश आया डॉक्टर मोमिता का जो वाक़या आया इंडिया में, बहुत ही मेरे ख़्याल से समझ नहीं आ रही क्या बात करूँ। वो कहते हैं ना कि इंसानों में भी जानवर पाए जाते हैं, तो ऐसा ही सीन था। और उसके अलावा भी पाकिस्तान में भी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, ये नहीं कि इंडिया में हो रही है। इसकी जो ये जो वाक़या हुआ है, जो वीडियो सामने आई है, बहुत ही मेरी तबीयत बिगड़ गई है चीज़ देख के। इसमें हम सब इंसाफ चाहते हैं उनके, जो उन्होंने जिन्होंने ये काम किया उनको जो है ना सज़ा मिलनी चाहिए। इस तरह चीज़ें और बढ़ती जाएँगी और पहले बढ़ी हैं, पाकिस्तान में बहुत कुछ हो चुका है। पाकिस्तान में भी काफ़ी सारे जो है ना लोगों के साथ ऐसा हुआ है, ज़ैनब वाला केस आपको याद है। उसके अलावा भी बहुत सारे। अभी रिसेंटली 2 दिन पहले मैं देख रहा था सरेआम इकरार का शो, उसमें भी 3 दिन की बच्ची को जो है ना बेच रहे थे। तो बहुत सारी चीज़ें इस तरह चल रही है मेरे ख़्याल में, वो बयान नहीं कर सकते। और देखते हैं क्या उसका बनता है। उसके अलावा और भी जो है ना जगहों पे बहुत सारी इस तरह की चीज़ें जो है ना दिख रही हैं। मेरे ख़्याल से इस तरह का वाक़या नहीं होना चाहिए। खैर जी, उसके अलावा पाकिस्तान की टेस्ट सीरीज़ बांग्लादेश के साथ पहला टेस्ट 21 अगस्त को होना जा रहा है 3 दिन के बाद, लेकिन बारिश भी है। अगर बारिश हुई है, अगर 2 में से 1 टेस्ट में मुतासिर हो गया, क्योंकि दोनों टेस्ट होने चाहिए, दोनों पाकिस्तान जीत जाएगा, क्योंकि बांग्लादेश पाकिस्तान को इतनी मुश्किल हरीफ नहीं है। पाकिस्तान ने 13 मैचेस खेले बांग्लादेश के खिलाफ, जो कि 12 जीत गए थे, एक हुआ जो कि ड्रॉ हुआ। तो पाकिस्तान का पल्ला अच्छा है। बांग्लादेश को हम 2 के 2 टेस्ट हरा देंगे, आसान है, इतनी हरीफ मुश्किल भी नहीं है। लेकिन बारिश का मसला है, अगर बारिश की वजह से एक मैच मुतासिर हुआ तो मुश्किल हो जाएगी, मुश्किल बहुत बड़ी। अगर एक मैच भी मुतासिर हुआ तो वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप जो 2025 में होना है, वहाँ हम क्वालिफाइड करने के लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हमें ये 4 पॉइंट चाहिए। 2 मैच जीतेंगे, 4 पॉइंट मिलेंगे आगे भी, और हमें टेस्ट मैच जीतने हैं। तो इसलिए अगर बारिश हुई तो मुश्किल हो जाएगी। देखते हैं क्या होता है। अबरार को खिलाना चाहिए, अबरार के साथ और कितनी नाइंसाफ़ी की जाए, मुझे समझ नहीं आ रही। अभी भी कह रहे हैं कि हम 4 पेसर के साथ जाएंगे। अबरार को मौका मिलना चाहिए पिंडी की पिच पर। देखते हैं रिजवान और सफ़ारी में से कौन खेलता है। मेरे ख्याल से हुरैरा और अब्दुल शरीफ ओपनिंग करेंगे। लेट्स सी, देखते हैं पाकिस्तान की ये सीरीज़ कहाँ जाती है। अच्छा खेलें और अच्छी सीरीज़ जीतते जाए। फिर चैम्पियन ट्रॉफी है, वहाँ अच्छा खेल के रहो। अर्शद नदीम को अच्छे इनामात मिल रहे हैं, खुशी हो रही है चीज़ देख के। और मेरे ख्याल से इतनी चीज़ें दी जा रही हैं, 15-15 करोड़ दे रहे हैं, और भी तब 40-50 करोड़ तो हो गए ना। इसके साथ साथ डोमेस्टिक उनके जो और जो यंग हैं टैलेंट, उन पे भी इन्वेस्ट करें, उनको भी इस तरह का मौका दें कि वो भी आके अपने आप को जो है ना साबित करें कि हम भी एक अच्छा टैलेंट है, और वो भी पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल जीतें।